दोस्तों क्या आपको पता है कि बाटेट गोटबेट नाम की पक्षी 11 दिनों में बिना रुके 13,000 किलोमीटर तक का सफर तय कर सकता है। ये पक्षी बाकी पक्षियों की तुलना में अपने शरीर की बहुत ही कम ऊर्जा का उपयोग करती है। इसके शरीर के बनावट कुछ ऐसी है कि इस पर हवा का कोई प्रभाव ही नहीं पड़ता है, जिससे ये पक्षी बिना रुके लंबे समय तक उड़ पाती है। नंबर 2, गोल्डन स्ट्रिपिस जेब्रा। वैसे तो जेब्रा आमतौर पर ब्लैक एंड व्हाइट रंग के होते हैं, लेकिन गोल्डन स्ट्रिपिस जेब्रा दुनिया का एकमात्र ऐसा जेब्रा है जिसके शरीर पर काले रंग की धारियां नहीं बल्कि गोल्डन रंग की धारियां होती है।